हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं प्रतीक व्यास प्राइस बाबा से और आज हमारे पास है Oppo K1 जिसकी हम करेंगे अनबॉक्सिंग और उसके बाद देखेंगे कैसा है ये फ़ोन। तो मैं आपको वीडियो शुरू करने के पहले ये भी बता देता हूं कि बहुत ही जल्दी मैं इसका एक स्पीड टेस्ट भी करने वाला हूं, तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आप ऐसे कोई भी वीडियो मिस ना करें। शुरू करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग। बॉक्स को खोलने पर सबसे पहले है एक लिड जिसके अंदर आपको बैक कवर मिलेगा, कुछ डॉक्यूमेंटेशंस मिलेंगे और यहाँ पर सेमी इजेक्टर टूल का साइन बना हुआ है, बट वो है नहीं, तो मे भी हो सकता है कंपनी इसे भूल गई हो। इसे हम रख देते हैं यहाँ पर। इसके बाद है K1। आप देख सकते हैं इसके अंदर फिंगरप्रिंट लोकेशन यहाँ पर बनी हुई है, यानी कि इसके अंदर है अंडर स्क्रीन फिंगरप्रिंट स्कैनर। हम लोग इसे खोलते हैं। फ़ोन एक बार मैं आपको दिखा देता हूँ। एक ग्रेडियंट कलर हमारे पास आया है जो कि दिखने में काफ़ी डिसेंट है। फ़ोन को मैं ऑन कर देता हूँ। फ़ोन को भी रखते हैं साइड में, आगे देखते हैं क्या है। तो दैट्स गुड कि यहाँ पर आपको ईयरफोन्स मिल रहे हैं जो कि एप्पल के ईयरफोन्स के जैसे हैं, आप देख सकते हैं। इसके बाद है इसका माइक्रो यूएसबी केबल और ये रहा इसका 2-पिन वॉल चार्जर। तो ये तो हो गई Oppo K1 की अनबॉक्सिंग। अब देखते हैं कैसा है ये फ़ोन। तो फ्रेंड्स, फ़ोन ऑन हो गया है। हम शुरू करेंगे इसके डिज़ाइन से। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर आपको नॉच मिलेगा और नीचे आपको नेविगेशन कीज़ मिलेंगी। साथ में जो आगे डिस्प्ले आपको दिख रहा है वो है 6.4 इंच का सुपर एमोलेड डिस्प्ले। साथ में जो डिस्प्ले का टच रिस्पॉन्स है उसके ऊपर हम लोग आगे बात करेंगे। राइट स्पाइन पर आते हैं तो यहाँ पर है पावर बटन, लेफ्ट स्पाइन पर आपको वॉल्यूम रॉकर और सिम ट्रे मिलेगी। ऊपर वाली साइड पे कुछ भी नहीं है और नीचे है 3.5 mm जैक, माइक्रो यूएसबी पोर्ट, साथ में है स्पीकर ग्रिल। ये आपको दिख गई होगी। पीछे की तरफ जाएं तो ऑफ कोर्स यहाँ पर आपको डुअल कैमरा सेटअप मिलता है जो कि 16+2 मेगापिक्सल का है। और जो इसका थोड़ा जो ग्लॉसी सी फिनिश है, ये बट प्लास्टिक बॉडी फ़ोन है, बट जो इसकी फिनिश है वो काफ़ी ग्लॉसी सी है और इसका जो इन हैंड फील है वो काफ़ी अच्छा है। और जो फ़ोन का साइज़ है वो आप एक हाथ से ईज़िली यूज़ कर पाएंगे। आगे की तरफ जो यहाँ पर कैमरा है वो है 25 मेगापिक्सल का और दोनों जो कैमरास हैं वो AI इंटीग्रेशन के साथ आते हैं। बात करें इसके टच रिस्पॉन्स पे तो वो अभी तो काफ़ी अच्छा है, आप देख सकते हैं काफ़ी रिस्पॉन्सिव है। जो टेक्स्ट हैं वो भी काफ़ी क्लियर हैं और काफ़ी पेपी सा टच रिस्पॉन्स ये दे रहा है। अब इस फ़ोन की जो USP है उसके बारे में बात कर लेते हैं, जो कि है अंडर स्क्रीन फिंगरप्रिंट स्कैनर, जिसका मैं आपको एक बार डेमो दे देता हूँ। स्पीड तो इसकी अच्छी है, साथ में ये एक्यूरेट भी है। अभी तक हमने 3 बार और ये चौथी बार ट्राई किया जिसमें एक भी बार ये फेल नहीं हो रहा है। अब बात करें हम लोग इस फ़ोन के कैमरास की, तो जैसा मैंने आपको बताया इसमें आपको मिलता है 16+2 मेगापिक्सल का कैमरा। एक बार हम इसकी शटर स्पीड देख लेते हैं। शटर स्पीड इसकी काफ़ी फास्ट है, आप देख सकते हैं। और अब आते हैं इसके ऑप्शंस पे, तो यहाँ पर आपको SDR का ऑप्शन मिलेगा, फ्लैश का ऑप्शन मिलेगा। इसके अलावा अगर इसके मोड्स के ऊपर बात करें तो यहाँ पर पोर्ट्रेट मोड, स्ट्रीकर, जो एक्सपर्ट मोड, जो नॉर्मल मोड्स होते हैं वो आपको सारे मिल जाएंगे। एक बार अगर इसके हम लोग कैमरा सेटिंग्स को देख पाएँ और अब एक बार चेक करते हैं कि इसमें आप वीडियो कहाँ तक शूट कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर आपके पास 4K तक वीडियो शूट करने का ऑप्शन है, जो कि बहुत अच्छी बात है। ये तो था इसका कैमरा UI। बात करें इसके स्पेसिफिकेशंस की तो इसमें है 4GB की रैम जो कि आपको 64GB स्टोरेज के साथ मिलती है और साथ में जो सॉफ्टवेयर है वो आपको इसमें मिल रहा है एंड्रॉयड ओरियो और बैटरी है इसके अंदर 3600 mAh की। तो ये तो था इसके सारे स्पेसिफिकेशंस। कैसा है ये फ़ोन ये हम जानेंगे कुछ टाइम के बाद। और बात करें इसकी प्राइसिंग की तो ये लगभग 16,000 रुपये के आसपास है। जैसा मैंने आपको वीडियो की शुरू में बताया था कि मैं इसका स्पीड टेस्ट भी करने वाला हूं, तो प्लीज़ उसके लिए भी चैनल को सब्सक्राइब करें। आपका क्या सोचना है इस फ़ोन के बारे में आप मुझे कमेंट करके बताइए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। दिस इज़ प्रतीक व्यास फ्रॉम प्राइस बाबा। थैंक्स फॉर वॉचिंग।